पर इस पीसीबी के अंदर जो आप ये कैपेसिटर देख पा रहे हैं, ये सिंगल कैपेसिटर है। ये हमारी जो सिंगल डोर वाली फ्रिज होती है उसमें भी ये एक सिंगल कैपेसिटर होता है। कभी कभी सिंगल की बजाय 4 छोटे छोटे कैपेसिटर होते हैं, तो 4 छोटे छोटे की बजाय एक बड़ा हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। समझिए कि सिस्टम काम उसी आधार पे करता है। अब देखिए इसके अंदर के जो पीसीबी पे हमने ये डायग्राम बनाया है, किस हिसाब से बनाया वो हम आपको इसी के बगल में यहां पर लगा करके और साथ साथ कंपेयर करके दिखाते हैं। सबसे पहला सप्लाई हमने यहां पर दिखाया लाइट और न्यूट्रल। तो यहां पर दिखाइए, नजदीक से देखिए, यहां पर ये पॉइंट है लाइट का और इधर न्यूट्रल है। लाइट और न्यूट्रल पीसीबी में लिखा हुआ है, इसका मतलब ये दोनों सप्लाई गई है यहां, और यहां पर एक रेड कलर का तार है, एक ब्लैक कलर का तार है। यही तार हमारा मेन लीड है। और यहां पर देख भी सकते हैं ये जो मेन लीड है ना, ये लीड मेन यहां पर यही आई हुई है, और इसके अंदर एक ग्रीन कलर का भी तार है जो कि बॉडी अर्थ का है। यहां पर बॉडी अर्थ का ये सिंबल होता है ना, तो बॉडी अर्थ का है। तो लाइट और न्यूट्रल सबसे मेन सप्लाई हमारी यहां पे आ गई है। इसके अंदर देखिए, अगर किसी पीसीबी में कहां पर लाइट और न्यूट्रल है वो जानना चाहते हैं ना, तो इसमें फ्यूज लगा होगा, एमओवी लगा होगा, और किसी न किसी तरीके से ये पहुंचेगी इस हमारा जो होता है ब्रिज रेक्टिफायर, ये रेक्टिफायर तक पहुंचेगी। अगर इस पीसीबी का कुछ और बेसिक थोड़ा सा बताएं तो ये एक मोटी सी लाइन देख पा रहे हैं, ये एक मोटी सी लाइन है ना, ये जो मोटी सी लाइन है और ऐसे कवर है, तो इस लाइन के इधर इस लाइन के अंदर ये जो इस साइड में है जितने भी फंक्शन है ये सब डीसी पे काम करने वाले हैं। और इस लाइन के बाहर का ये जो एरिया है ये सब में एसी सप्लाई है। मतलब अगर इसमें सप्लाई देकर के इधर कहीं भी आप हाथ लगा देते हैं तो आपको करंट मारने के चांस अधिक हैं, लेकिन अगर इसके अंदर लगाते हैं तो करंट मारने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। मतलब करंट आपको नहीं मारेगा क्योंकि इसके अंदर डीसी सप्लाई हो जाती है। अब देखिए ये हो गया, और इसके अलावा यहां पर दिखाएंगे मेन सप्लाई तो यहां हो गई। इसके अलावा यहां पर देखेंगे साइड में हमने 2 पॉइंट ये बनाया हुआ है। ये जो दोनों पॉइंट है लेकर के आए बीके लिख करके और लेके आए हैं ओएलपी में। ओएलपी का मतलब होता है ये फ्रिज के कंप्रेसर मोटर को चलाने के लिए इसमें ओएलपी लगी होती है। तो जो ओएलपी में तार जाएगा वो दिखाते हैं आपको। देखिए ये दोनों तार हैं, देखिएगा इसी के तुरंत बगल में यहां पर ये 2 तार दिखाई दे रहे हैं ना, ब्लैक। ये जो दोनों ब्लैक हैं ये ओएलपी में गए हैं। ओएलपी का मतलब होता है कंप्रेसर मोटर को चलाने के लिए जो ओएलपी लगती है। अब हम एक बार ओएलपी आपको दिखाते हैं। अगर इस कंप्रेसर को खोलना है तो देखेंगे यहां पर एक स्क्रू है, इस वाले स्क्रू को यहां से हम ओपन करेंगे, इस स्क्रू को ओपन करेंगे इस तरह से, और इसके कवर को निकालेंगे। अब जब ये कवर निकलेगा तो कवर के अंदर ही इसमें ओएलपी रहेगी, और हम अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसका जो पिन होता है यूबीडब्ल्यू, हमने सिंगल डोर आपको जैसे इन्वर्टर मॉडल खोला था ना, ये उसी के आधार पर खुलता है, मतलब उसी तरीके से बिल्कुल खुलता है। यहां पर देखिए हमने कंप्रेसर को निकाला, और ये कंप्रेसर मोटर के साथ ये ओएलपी लगी हुई है, और ये यूवीडब्ल्यू का पॉइंट है। यहां पर देख रहे हैं ना ये 3 सुराख है। ये जो तीनों सुराख है ये कंप्रेसर के पिनों में जाता है। जैसे हमारे नॉर्मल कंप्रेसर में कॉमन रनिंग और स्टार्टिंग के पॉइंट होते हैं, यहां पर साइड में देखिए ये जो 3 पिन है, कॉमन रनिंग और स्टार्टिंग की ये जो तीनों पिनें होती हैं, ये वाली पिन इसमें जाता है। उसी तरह से इसमें यूवीडब्ल्यू के नाम से होता है, और ये है इसकी ओएलपी। देखिए निकाल करके दिखाते हैं आपको। ये जो ओएलपी है जैसे हमारे सभी फ्रिज में होता है वैसे इसमें भी है। तो ओएलपी ये है। ओएलपी का पूरा नाम होता है ओवरलोड प्रोटेक्टर। मतलब अगर ये कंप्रेसर मोटर चलते चलते आवश्यकता से अधिक गर्म होता है तो ये ओएलपी ऑटोमेटिक तरीके से सप्लाई को कट कर देगी। अगर आप ये ओएलपी किसी कारण से खराब हो जाए तो कंप्रेसर ऑन नहीं होता है, क्योंकि सप्लाई ये आउट नहीं करेगा। और अगर खराबी ऐसी हो कि दोनों टच हो गया तो कंप्रेसर हमेशा चलता रहेगा। कभी अगर ओएलपी खराब हो जाए तो हम इन दोनों तारों को डायरेक्ट टच करवा देते हैं, जिससे ये सप्लाई जब डायरेक्ट जाने लगती है तो कंप्रेसर मोटर हमारा आराम से